Now guys, topic for the day is VTB. VTB stands for VLAN Trunking Protocol. First thing, it is Cisco proprietary. Fine. It uses same multicast destination address to send its frames. Fine. ये भी वही मल्टीकास्ट एड्रेस यूज करता है जो कौन यूज कर रहा था, और डीटी. दिस थिंग इज फाइन. इट इज ऑल्सो अ लेयर टू प्रोटोकॉल. फर्स्ट थिंग, व्हाट इज द यूज ऑफ वीटीपी? इट इज यूज टू स्प्रेड वीलैन इंफॉर्मेशन अक्रॉस अ स्विच नेटवर्क. फाइन. हाउ? Now guys, what do you want? You want, by just accessing this switch, you want to control VLAN information of all switches in the network. So what you can use? You can use VTP. First of all, what kind of information VTP will share? VTP will just share VLAN.dat file. What it will share? VLAN.dat file. This thing is clear? Any problem to anybody? No. Now, if I talk about the switch, I already told you, when a switch is in server mode, or switch is in client mode, or a switch is in transparent mode, where it will save VLAN information. When a switch is in server mode, it will save VLAN information in VLAN dot. In client mode, same. In transparent mode, running or startup config. This thing is clear. But in this case, we can also configure, what we can configure? Extended range of VLANs. This thing is fine. Any problem? No. And extended range of VLAN information is always stored in startup config. This thing is clear to all of you? Fine. Guys, as we turn on the switch, and if a domain name is configured, मैंने क्या बोला? As we turn on a switch, and if a domain name is configured, switch will send a VTP update out of every which port? Trunk port. It means first thing that make VTP to work fine is trunk port. If between two switches trunking does not exist, VTP will not work. VTP will not. This thing is clear. So first requirement is, that's why we studied DTP before VTP. So this is how DTP is dependent on VTP. That without trunking, VTP will not work. This thing is clear. Types of VTP messages. First message is, second is, subset advertisement. Third message is
fourth message is join message. This thing is clear. Now, before explaining these message types, let me explain you. There are basically three modes in VTP. First mode is server, second mode is client, third mode is transparent. What do you mean by server mode? Server mode is the switch, or server mode is the mode from where you can manage all other switches in the network. But you can manage all other switches which are in server mode or either in client mode. You cannot manage switches which are present in transparent mode. Guys, now let us divide things like this. In VTP, how many modes we have? 3: server, client and transparent. Fine. In server mode, we can create a VLAN, we can delete a VLAN, we can modify a VLAN. Fine. Server can send update. Server can send a update. Any problem? Server will also forward a update. Any problem to anyone? No. In client mode, we cannot create, we cannot delete, we cannot modify, but client can also send a update when connected to the topology. मैं क्या कहना चाहता हूं, आप क्लाइंट को जब भी एक स्विच को पहली बार क्लाइंट बनाओगे तो सबसे पहले वो क्या सेंड करेगा? एक अपडेट. सबसे पहले वो क्या सेंड करेगा? एक अपडेट. दिस थिंग विल बी मोर क्लियर, आई विल शो यू द प्रैक्टिकल दैट क्लाइंट कैन ऑल्सो सेंड अ अपडेट, बट वेन इट इज जस्ट कनेक्टेड टू द नेटवर्क. ऐसे क्लाइंट कभी अपडेट सेंड नहीं कर सकता. दिस थिंग इज क्लियर. एंड क्लाइंट विल ऑल्सो फॉरवर्ड द अपडेट. नाउ इन ट्रांसपेरेंट मोड, वी कैन क्रिएट अ VLAN, वी कैन डिलीट अ VLAN, वी कैन मॉडिफाई अ VLAN. इट विल नेवर सेंड अ अपडेट, बट इट विल फॉरवर्ड द अपडेट. बट इट विल फॉरवर्ड द अपडेट. दिस थिंग इज क्लियर. नाउ ट्रांसपेरेंट मोड switches क्या लिखा मैंने? Transparent mode switches will work like we are not using, because transparent mode switches will never exchange VLAN information. Transparent mode switches कभी भी VLAN information को exchange नहीं करते. It means a transparent switch can send a update that is received from a server, can forward a update, but it will never update itself. It will never update. What I am trying to say, let's say this is server, this is transparent, it is client switch. Fine. These links are acting as trunk links. I am creating VLAN 10 on server. It will send an update. Now transparent will forward this update to the client, and client will also create a VLAN 10. But transparent will never update itself. Transparent कभी भी अपने आप को अपडेट नहीं करेगा. तो जब ट्रांसपेरेंट स्विच अपने आप को अपडेट कर ही नहीं रहा, इसका मतलब मैं VTP यूज कर ही नहीं रहा. ट्राई टू अंडरस्टैंड. मैंने 4 स्विचेस लगाए नेटवर्क में. आई एम कॉन्फिगरिंग ऑल द 4 स्विचेस इन विच मोड? ट्रांसपेरेंट मोड. नाउ व्हेन यू कॉन्फिगर VLAN ऑन 1 स्विच, इट विल नॉट सेंड द अपडेट. यस और नो? इट मींस द VLAN डेटाबेस ऑफ 1 स्विच इज नेवर इंटरप्टेड बाय VLAN डेटाबेस ऑफ अदर स्विच. It means we are not using VTP. This thing is clear. So if you want that your switches
or you want to turn off VTP in your network, what you can do? You can configure all your switches in which mode? Transparent mode. This thing is clear. Now guys, let's say these are switches. Switch, client. Fine. By default, all switches have a domain name of none. Let's say this link is acting as trunk. This link is also trunk. This link is also trunk. Now what will happen if I configure domain name on this switch? Let's say I'm configuring domain name Prem Ratan Dhan Payo. Fine. Now what this switch will do? This switch will send update. Now when this client will receive update, or let's say this switch can be client or this switch can be server. When this switch will receive the update, it will say my domain name is null. The domain name received in the update is Prem Ratan Dhan Payo. What it will do? It will inherit that domain name. मतलब वो अपना डोमेन नेम भी अब क्या रख लेगा? PRDP. This thing is clear. But if a domain name is already configured, I will never inherit a domain name. अगर मुझ पे डोमेन नेम पहले से ही कॉन्फिगर होगा तो मैं किसी और का डोमेन नेम से अपडेट एक्सेप्ट नहीं करूंगा. कंडीशन पहली एक ही है, इफ माय डोमेन नेम इज नल, ओनली देन आई विल एक्सेप्ट अ डोमेन नेम फ्रॉम द अदर स्विच. दिस थिंग इज क्लियर. इसका मतलब इफ आई एम कॉन्फिगरिंग डोमेन नेम PRDP हियर, इट विल सेंड अपडेट फॉर दिस स्विच, डोमेन नेम विल बी PRDP. फॉर दिस स्विच ऑल्सो डोमेन नेम विल बी PRDP. एनी प्रॉब्लम? दिस थिंग इज क्लियर. बात करें मैसेज टाइप्स की. फर्स्ट मैसेज वॉज समरी. स्विच विल सेंड समरी एडवर्टीजमेंट आफ्टर एवरी 300 सेकेंड और वेन एवर देर इज अ चेंज. Yes. How switches will get to know that there is some change? Switches are using concept of CR number. This thing is clear? Concept of CR number, how it is used, we will discuss now. CR number stands for configuration revision number. Whenever we modify any VLAN changes on a switch, and this thing is very obvious that that switch will be working in which mode? Server mode. This thing is clear? भाई मैंने क्या बोला कि मैं एक स्विच पे जब मॉडिफिकेशन करूंगा तो बहुत ऑब्वियस सी बात है कि वो स्विच किस मोड में होगा. किस मोड में होगा? अब कोई मुझसे सम ऑफ यू कैन आस्क दिस क्वेश्चन दैट स्विच कैन आल्सो बी इन ट्रांसपेरेंट मोड. गाइस प्लीज रिमेंबर दिस थिंग ऑलवेज, व्हेन अ स्विच इज इन ट्रांसपेरेंट मोड इट्स सीआर नंबर इज ऑलवेज जीरो. इट्स सीआर नंबर इज ऑलवेज एंड इट विल नेवर इंक्रीमेंट. व्हाई इट इज नॉट इंक्रीमेंटिंग? बिकॉज इन ट्रांसपेरेंट मोड स्विच विल नेवर सेंड अ अपडेट. तो मैं सीआर नंबर को इंक्रीमेंट क्यों करूं जब मेरे को अपडेट सेंड करना ही नहीं है? दिस थिंग इज क्लियर. नाउ
Yes. Any problem? Whenever we modify any wheel and changes on our switch, CR number is incremented. This thing is fine. First thing, it is never decremented. Next thing, higher CR number is preferred. This thing is clear. Now, let's say switch 1, switch 2. Now, let's say this switch is acting as server, this switch is acting as client. I am creating VLAN 10 on the switch. As soon as I create VLAN 10, by default CR number of a switch is 0. As soon as I create VLAN 10, it will be incremented by 1. Now CR number will be 1. And as soon as CR number of a switch will change, a switch will send a VTP update. What it will send? VTP update. So first VTP update message type is summary advertisement. And when it is sent, yes, when it is sent after every 300 second. And second thing, it is sent whenever there is a change. Now guys, summary advertisement is a message type which is basically used to tell that there is some change. जैसे कल रात को मेरे को किसी ने कॉल किया और बताया सर लैब चेंज हो गई. सो दैट गाई इज जस्ट टेलिंग मी द लैब हैज चेंज. ही वॉज नॉट टेलिंग मी द एक्चुअल चेंज. ही वॉज नॉट टेलिंग मी अबाउट द एक्चुअल चेंज. के चेंज हुआ क्या है? सिर्फ उसने मुझे क्या बताया कि चेंज हुआ है. उसने मुझे ये नहीं बताया कि चेंज क्या हुआ है. दिस थिंग इज क्लियर. सो समरी एडवर्टीजमेंट इज अ मैसेज विच इज एक्चुअली टेलिंग मी अबाउट द About that, there is some change. Second thing, who has done that change? Third thing, bhai change kis time pe hua hai? This thing is clear. Now you want to know about these three things. मैं क्या कहना चाहता हूं? Fine. Let's say I am creating VLAN 10 on this switch. By default CR number was 0. By default CR number is 0. As I create VLAN 10 on this switch, what this switch will do? This switch will send a summary advertisement. Fine. In summary advertisement, what will be the information? First information will be version. Which VTP version we are using? By default we are running VTP version 1 on the switch. ये हमें बता रहा है कि हम कौन सा VTP version use कर रहे हैं. Second thing is message type. Which message type is this? It is summary advertisement, it is subset advertisement, it is request from a client, or it is a join message.
what kind of message it is. In VTP, how many message types are there? 4. Now, number of subset advertisement to follow. It means how many subset advertisements are attached with this summary advertisement. Next thing is management domain name. Domain name was Prem Ratan Dhan Payo. Next thing is configuration revision number. Earlier configuration revision number was 0. Now it is 1. Any problem? Next thing is update identifier. This thing will tell you who has padha ja raha na, who has done the change. यार ये बात ना बहुत कंफ्यूजिंग हो जाती है लोगों के लिए. नाउ लेट्स से लेट्स टॉक अबाउट इट. समवन आस्क्ड मी, सर इफ इन माय नेटवर्क आई एम ओनली हैविंग वन सर्वर, सो इट्स बट ऑब्वियस काइंड ऑफ थिंग दैट दैट सर्वर विल ऑलवेज मेक द चेंज. बट गाइस ट्राई टू अंडरस्टैंड, इन अ वेरी बिग नेटवर्क वेयर वी हैव थाउजेंड्स ऑफ यूजर्स एंड देयर वी आर रनिंग वीटीपी फाइन टू स्प्रेड अवर वीलैन इंफॉर्मेशन. And there can be a chance there we have more than one servers. In that case, I want to check that this particular client is updated by which server. It means there is some means by which I can track this information. So that means is update identifier. This thing is clear. So now how switch will calculate its own update identifier? एक स्विच अपना अपडेट आइडेंटिफायर कैसे कैलकुलेट करेगा? पहले मैंने एक बात बोली कि एक नेटवर्क में अगर एक ही सर्वर है तो ये जानने की जरूरत ही नहीं है कि अपडेट किसने किया. ठीक है भाई, अगर मैंने दूसरी बात क्या कही, अगर मेरे पास क्या है मल्टीपल सर्वर्स है तो कोई यार वे होना चाहिए ट्रैक करने का कि इस क्लाइंट को इस बार कौन से सर्वर ने अपडेट किया है. तो मैंने आपको बताया कि एक समरी एडवर्टीजमेंट में फील्ड होती है जिसका नाम क्या, अपडेट आइडेंटिफायर. अब आप मेरे से पता है क्या क्वेश्चन पूछ सकते हो? व्हाट क्वेश्चन यू कैन आस्क फ्रॉम मी, सर लाइक यू आर अ सर्वर एंड यू आर आल्सो सर्वर, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू पुट अ वैल्यू इन दैट फील्ड. आपको पहले उस फील्ड में एक वैल्यू पुट करनी पड़ेगी तभी आप मुझे भेजोगे, तभी आप या आप मेरे लिए क्या होगे, अपडेट आइडेंटिफायर. कौन होगे? तभी तो मैं अपने आप को अपडेट करूंगा. This thing is clear. तो पहले तो आपको अपने लिए क्या इलेक्ट करना पड़ेगा, एक अपडेट आइडेंटिफायर, एक आईपी. That will always be a IP. And how that IP is selected? लिखा हुआ है ओरिजिनेटिंग आईपी एड्रेस और साइज क्या है, 4 bytes. How that IP is selected? यहां लिख दू, स्विच will select the IP address assigned on पढ़ा जा रहा, switch will select the IP address assigned on लोएस्ट नंबर SVI. व्हाट इज SVI? स्विच वर्चुअल इंटरफेस. SVI बनाते थे ना हम डिफरेंट VLANs के लिए. तो लेट्स से मैंने 10 SVI बना रखे हैं फॉर VLAN 1 ऑल्सो, VLAN 2 ऑल्सो, VLAN 3 ऑल्सो, अप टू VLAN 10. सो विच आईपी विल बी इलेक्टेड एज अपडेट आइडेंटिफायर? VLAN 1. VLAN, मैं आईपी छोटी बड़ी नहीं देख रहा, आई एम नॉट सीइंग द आईपी, आई एम चेकिंग द VLAN नंबर. I'm checking VLAN number, जिस सबसे छोटी VLAN का SVI स्विच पे एग्जिस्ट करता होगा वही IP क्या बन जाएगी, अपडेट आइडेंटिफायर. नेक्स्ट थिंग इज क्लियर. नेक्स्ट थिंग अपडेट टाइम स्टैम्प एट व्हाट टाइम दिस अपडेट इज, at what time this update is sent.
दिस थिंग इज क्लियर. एनी प्रॉब्लम टू एनीबडी? भाई टाइम भी तो पता होना चाहिए किस टाइम मेरा सर्वर, मेरा एक सर्वर या फिर क्लाइंट अपडेट हुआ. फाइन, नेक्स्ट थिंग, देयर इज अ फील्ड कॉल्ड क्या लिखा मैंने, दिस इज यूज फॉर सिक्योरिंग वीटीपी अपडेट. देखो MD5 ये डाइजेस्ट हैश कोड की बात एक बार पहले तीन मैसेज पढ़ा दूं फिर करूंगा, ठीक है जी, क्योंकि इसमें दो बातें करने वाली, एक बात नहीं है, मिक्स हो जाएगा अभी सब कुछ. फाइन, तो हमने पढ़ा ये स्विच समरी एडवर्टीजमेंट भेजता है एंड समरी एडवर्टीजमेंट इज एक्चुअली टेलिंग मी दैट there is some, it is not telling me what is the change. Fine. Second thing, who has done that change? Third thing, at what time change has, this thing is clear. Now second type of messages, subset advertisement. This message will tell me what is the actual change. It means it will carry vlan.dat file, or you can say all VLAN parameters like VLAN name, VLAN MTU. VLAN MTU is by default 1500 bytes. Guys, I think छुट्टियों पे जाने से पहले मैंने आपको एक क्वेश्चन दिया था कि what is the significance of VLAN MTU. एक बात बता देता हूँ, हमेशा याद रखना, always keep this thing in mind. A router can perform fragmentation means if a MTU defined on router interface is 1500 bytes and router is receiving traffic of 2000 bytes, what it will do? Fragmentation. But if on a switch MTU is 1500 bytes and switch is receiving traffic of 2000 bytes, it will drop the traffic. Now if you want switch to handle traffic more than 1500 bytes, you can change the MTU, but switch will never perform fragmentation. This thing is clear. So MTU define kar raha hai ki switch kitna traffic handle kar sakta hai. Agar MTU se bada tumne switch pe traffic bheja to switch traffic ko kya kar dega? Drop. Kyun kar dega drop? Kyunki switch fragmentation perform by layer 2 device, layer 3 pe fragmentation perform kar sakta hai. Is it possible? No. This thing is clear. Third thing is state. What is the state of VLAN? Either it is active or it is suspended or it is shut down. What is the state of VLAN? Is particular VLAN ki state kya? तो ये सारे VLAN पैरामीटर्स कौन से मैसेज टाइप में शेयर होंगे? सबसेट एडवर्टीजमेंट. तो हम सबसेट एडवर्टीजमेंट भी देख लेते हैं. सो गाइस, दिस इज द हेडर फॉर सबसेट एडवर्टीजमेंट. देख सकते हो आप, विजिबल है. ऊपर की चार फील्ड सेम है कॉन्फ़िगरेशन रिवीजन नंबर तक, और नीचे किसकी इंफॉर्मेशन है? VLANs की. और एक VLAN फील्ड को दिखाया अब इसने. दिस इज पर्टिकुलरली हेडर फॉर अ सिंगल VLAN, ठीक है जी, जिसमें क्या क्या इंफॉर्मेशन होती है, VLAN का स्टेटस क्या है, टाइप क्या है, MTU साइज क्या है, VLAN आईडी क्या है. फाइन, और आखिरी में क्या है? VLAN नेम. थर्ड मैसेज टाइप क्या है? पढ़ो, एडवर्टीजमेंट रिक्वेस्ट फ्रॉम क्लाइंट्स.
कौन पढ़ेगा? आप पढ़ो, दिख रहा है आपको? एडवर्टीजमेंट रिक्वेस्ट फ्रॉम क्लाइंट, अ बीडीपी क्लाइंट कैन रिक्वेस्ट एनी इंडियन इंफॉर्मेशन, इट लैक्स फॉर एग्जांपल अ क्लाइंट स्विच माइट बी रीसेट एंड हैव इट्स वी देन डेटाबेस क्लियर एंड इट्स बीडीपी डोमेन मेंबरशिप माइट बी चेंज्ड और इट माइट हियर अ बीडीपी समरी एडवर्टीजमेंट विद अ हायर रिवीजन नंबर दैट इज करंटली हैज after a client advertisement request the BDP domain server respond while summary and subset advertisement to bring it up to date shows the message type of advertisement request. kya hai message yaar, what is this message type? basically pehli line padho, keh raha for example a switch might be reset or have its VLAN database cleared and its BTP domain membership might be changed or it might hear a BTP advertisement message with a higher revision number that it currently has. What he is trying to say, let's say this is switch 1, this is switch 2. ab hota kya actually, dekho by default CR number is 0. I am creating a VLAN, I'm creating VLAN 10. Now CR number will be 1. This switch will send this time summary advertisement. This switch will receive summary advertisement. It will find that my CR number is 0. CR number received is 1. Now this switch will send summary advertisement followed by subset advertisement. Any problem? किससे follow करके? followed by subset advertisement. Any problem in this case? मैंने एक update भेजा, client ने देखा भाई वो update होना भी चाहता है या नहीं होना चाहता? होना चाहता था, उसने मेरे को क्या भेज दिया? एक request भेजी, मैंने उसको क्या भेज दिया? अपडेट. दिस थिंग इज क्लियर? लेट्स से दिस इज माय टोपोलॉजी, फाइन. ऑल लिंक्स आर एक्टिंग एज ट्रंक लिंक, फाइन. दिस स्विच इज एक्टिंग एज सर्वर, क्लाइंट, फाइन. आई एम क्रिएटिंग वीलैन 10 20, 30 on the server. CR number will be incremented by 1. This switch will send a update. This thing is clear. This client will send update to this client. On all the switches, we will find VLAN 10, 20 and 30, 10, 20 and 30. Let's say this time I shut down this link. I configure this client as server and I am creating VLAN 40, 50 and 60. I am creating VLANs 40, 50 and 60. Again I am changing it to client and I will turn on this trunk link. Now whenever a client is connected for the first time in the topology, what it will do? It will also send followed by subset advertisement and what it will do? It will update the server. This thing is clear? कोई problem? तो मैंने आपको बताया switch जब topology में पहली बार आप आएगा, switch भी क्या send करेगा? Sorry, client जब topology में पहली बार आप आएगा, client भी क्या send करेगा? What client will send? Summary advertisement. तो क्लाइंट के पास भी पावर है किसको अपडेट करने की? सर्वर को अपडेट करने की. दिस थिंग इज क्लियर? नेक्स्ट थिंग, देयर इज अ प्रॉब्लम विद वीटीपी कॉल्ड, व्हाट वी कॉल इट? सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम. क्या होती है सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम? आप खुद ही पढ़ोगे. अरे यही बात दोबारा लिख रखी है.
हाँ जी, कौन पढ़ना शुरू करेगा? BTP advertisement, each Cisco switch participating in BTP advertisement, only VLAN 121005 revision number and VLAN parameters on its trunk port to notify other switch such as in the management domain. BTP advertisements are sent at multicast frames. The switch intercept frames sent to the BTP multicast address and process them with the super visiting processor. BTP frames are forwarded out trunk link as a special case because all switches in a management domain learn of new VLAN's configuration changes. A VLAN must be created and configured on only the BTP server switch in the domain. By default, management domain are set to use ये छोड़ दे यार, यहाँ से पढ़ा। BTP switches use an index called the BTP configuration revision number to keep track of the most recent information. Every switch in the BTP domain stores the configuration revision number that it last heard from a BTP advertisement. The BTP advertisement process always starts with configuration revision number 0. When subsequent changes are made on the BTP server, the revision number is incremented. Before the advertisements are sent, when listening switch is configured as a member of the same BTP domain as the advertising switch, receive an advertisement with a greater revision number. Then it stores looking the advertisement overrides any stored VLAN output. अब इसने एक ही घसड़ू सी बात को कितना ज़्यादा complex कर दिया। बस इस बात का मतलब ये था कि जब भी स्विच पे आप VLAN क्रिएट करोगे CR नंबर विल बी इंक्रीमेंटेड बिकॉज ऑफ दिस इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू ऑलवेज फोर्स एनी न्यूली एडिट नेटवर्क स्विच टू हैव अ रिवीजन नंबर 0 बिफोर बीइंग अटैच्ड टू द। इसका मतलब किसी स्विच को अगर आपको नेटवर्क से ऐड करना है उसका सीआर नंबर क्या होना चाहिए? 0। नाउ इफ अ स्विच इज हैविंग अ नॉन जीरो सीआर नंबर हाउ यू कैन मेक इट एज 0? फर्स्ट इज बाय कॉन्फिगरिंग स्विच टू ट्रांसपेरेंट मोड। ट्रांसपेरेंट मोड में कन्वर्ट कर दो और उसको भी उस मोड में डाल दो जिस मोड में आप उसको यूज करवाना चाहते हो। सेकेंड थिंग इज बाय चेंजिंग इट्स डोमेन नेम टू अ बोगस नेम देन टू अ नेम यू वॉन्ट इट टू बी फाइन। ये पढ़ लो यार एक बार। द वीटीपी रिवीजन नंबर इज स्टोर्ड इन एनवी रैम। इट मींस ऑल वीटीपी इंफॉर्मेशन इज स्टोर्ड इन एनवी रैम एंड इज नॉट ऑल्टर्ड बाय पावर साइकिल ऑफ अ स्विच। दिस थिंग इज क्लियर। इफ द वीटीपी रिवीजन नंबर इज नॉट सेट टू 0 द स्विच माइट एंटर द नेटवर्क एज अ वीटीपी सर्वर एंड हैव अ प्री एग्जिस्टिंग रिवीजन नंबर दैट इज हायर देन द in the previous legitimate advertisement the new switch VTP information would be seen as the more recent so all other switches in the VTP domain would gladly accept its or VLANs and override their good VLAN database. In other words a new server might inadvertently cause every other working switch to flush all records of every VLAN in production. The VLAN would be deleted from VTP database and from the switches causing any switch port assigned to them to become inactive. This is referred to as VTP synchronization. अब पता इशू क्या है? जो मैंने अभी आपको एक प्रॉब्लम बताई थी लाइक स्विच 3 इज एडिड टू द नेटवर्क and it is having a CR number of 100. Now there can be a chance that switch 3 will update switch 2 and switch 1 with its own VLAN database. Is particular problem ko kya bolte hain? Synchronization problem. So always keep this thing in mind whenever you are adding a switch to the network topology its CR number must be 0. If it is not 0 it can cause a problem called synchronization problem. This thing is clear.
और प्रॉब्लम किसी को इसमें इस पर्टिकुलर चीज में? नाउ गाइस सर जीरो नहीं करा और अगर उसका सीआर नंबर ज्यादा है तो अपडेट कर देगा, अपडेट कर देगा बाकी सर। हाँ जी सिक्योरिंग वीटी बाय डिफॉल्ट VTP uses what it uses null authentication. I showed you that there is a field for in which message type in summary advertisement. Null authentication means even though I have not configured any kind of authentication, authentication is there. By default, a switch will calculate its MD5 hash from two things. From its CR number and from its domain name. When I am not configuring any authentication, by default. It means if between two switches, CR number and domain name is not same, their MD5 digest will never match. Their MD5 digest will never match. This thing is clear? We can also use password to secure VTP advertisement. So guys, always keep this thing in mind when we configure password. This time my MD5 hash is calculated using three things, two before and one now password. Is bar teen cheeze use hongi, CR number, domain name or password. Theek hai ji? So ये यूज होता है VTP को सिक्योर करने के लिए। लेट से स्विच वन, स्विच टू, स्विच थ्री। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कॉन्फिगर पासवर्ड ऑन एवरी स्विच। यू हैव टू कॉन्फिगर पासवर्ड ऑन एवरी स्विच manually. This thing is clear. Next thing, ट्रांसपेरेंट स्विच विल नेवर चेक फॉर पासवर्ड। देखो यार, ट्रांसपेरेंट कभी अपना अपडेट सेंड करता है? नहीं, सिर्फ दूसरे का अपडेट क्या करता है? फॉरवर्ड। इफ इट इज फॉरवर्डिंग समवन एल्स अपडेट, इट विल नेवर चेक फॉर द पासवर्ड। व्हाट इट विल चेक फॉर? ओनली वन थिंग विच इज कॉल्ड डोमेन। ओनली फॉर वन थिंग विच इज कॉल्ड डोमेन नेम। कोई प्रॉब्लम इसमें आपको? चले आगे। बेसिकली वी हैव टू वर्जन ऑफ VTP, वर्जन वन एंड वर्जन टू। यार मेरे को तो इन वर्जन में आज तक कोई ऐसा चेंज मिला नहीं है, सिर्फ एक चेंज के अलावा, that in case of VTP version 2 you can configure your server through with the help of SNMP, simple network management protocol. Basically it is a tool used for monitoring your network. Like it is, scenario will be like this.
this computer is acting as SNMP manager. By sitting here, you can configure all the things related to meeting. This is the only difference I found in version 2. Next topic is VTP pruning. What is VTP pruning? Pruning information is exchanged in VTP join message. Client and server can perform pruning. Transparent switch will never participate in. Thing is clear. एक पॉइंट और था यार, छोड़ो. How we can explain pruning? Switch 1, switch 2. These are two users connected to VLAN 10. This switch is acting as first thing, you have to enable VTP pruning only on server. It will send this information to all the other switches in what type of VTP message? VTP join message, that pruning is enabled. And what is pruning? Let us discuss. Look here, by default, if this guy want to talk to this guy, what it will do? It will generate a ARP. Fine. Switch 4 will send ARP to switch 2. Switch 2 will send it to switch 5 also, and switch 1 will send it to 3 will send it to. It means this is a big, this is a big broadcast domain. This thing is clear. Now what I want to do, I want to limit my broadcast. Now what I can do for this, I can enable a feature called VTP pruning. Now how it will work? Now switches will start exchanging the information read this line. I have active users for this
VLAN and remaining are inactive. Let's say on VTP server we are configuring VLAN 10, 20 and 30. Fine. Now switch 4 will say I have active users in VLAN 10, not in 20 and 30. It means for switch 2 there is no need to send broadcast for VLAN 20 or 30 to switch 4, but there is a need to send broadcast for VLAN 10. This thing is clear. मैंने क्या बोला, पहले सुन लो यार इसको. VLAN 10 के अगर स्पॉन्डिंग की पहले बात कर लेते हैं. स्विच 4 विल से आई हैव अ यूजर इन VLAN 10. इसका मतलब स्विच 2 अपने इस पोर्ट पे VLAN 10 को किस में रखेगा? फॉरवर्डिंग में. किस में रखेगा? फॉरवर्डिंग में. दिस थिंग इज क्लियर. नाउ स्विच 5 विल से टू स्विच 2 दैट आई हैव आल्सो अ यूजर इन VLAN 10. तो ये पोर्ट भी किस में आ गया? VLAN 10 के लिए फॉरवर्डिंग में. दिस थिंग इज क्लियर. बट नाउ स्विच 2 विल से टू स्विच 1 दैट आई हैव आल्सो यूजर्स इन VLAN 10, क्योंकि उससे नीचे वाले स्विचेस पे क्या है मेरे पास? यूजर्स है. कौन सी VLAN में? VLAN 10 में. तो स्विच 2 भी स्विच 1 को बोलेगा, हाँ भाई मेरे को ब्रॉडकास्ट फॉरवर्ड करना है. कौन सी VLAN का? 10 का. बट 1 2 को क्या बोलेगा? आई डोंट हैव यूजर्स इन VLAN 10. सो स्विच 2 अपने इस पोर्ट पे VLAN 10 को क्या कर देगा? क्या कर देगा? प्रून. क्या कर देगा? प्रून. प्रून करने का क्या मतलब है कि स्विच 2 VLAN 10 से जनरेट हुआ ब्रॉडकास्ट कभी स्विच 1 को नहीं भेजेगा, कभी भी नहीं भेजेगा, लेकिन स्विच 1 2 को भेज सकता है अगर प्रेजेंट हुआ तो. दिस थिंग इज क्लियर. हमेशा याद रखना, ऐसा कभी नहीं होगा यार कि अगर यहां भी VLAN 10 का यूजर है और यहां भी VLAN 10 का यूजर है तब प्रूनिंग आपको कोई बेनिफिट प्रोवाइड नहीं करेगी. इट मीन्स इफ यू आर यूजिंग अ डिजाइन विच इज कॉल्ड एंड टू एंड VLANs, इन दैट केस प्रूनिंग विल नॉट हेल्प यू आउट. बट इफ यू हैव अ डिजाइन दैट इज कॉल्ड लोकल VLANs, इन दैट केस प्रूनिंग विल हेल्प यू आउट. हाउ? लुक हियर, स्विच 4 विल इन्फॉर्म स्विच 2 दैट आई हैव अ यूजर इन VLAN 10, प्लीज सेंड मी ब्रॉडकास्ट फॉर VLAN 10. मुझे किसके लिए ब्रॉडकास्ट सेंड करो? VLAN 10 के लिए. तो स्विच 2 VLAN 10 के लिए किस स्टेट में रहेगा? फॉरवर्डिंग. लेकिन स्विच 2 ये इंफॉर्मेशन किसको देगा? स्विच 1 को. तो स्विच 1 का ये पोर्ट भी किस में रहेगा? फॉरवर्डिंग में. लेकिन स्विच 2 का अपना पोर्ट किस में रहेगा? प्रूनिंग में. क्योंकि स्विच 1 क्या इंफॉर्मेशन दे रहा है? आई डोंट हैव एनी एक्टिव यूजर इन VLAN 10, जिसकी वजह से वो अपने इस पोर्ट पे VLAN 10 को क्या कर देगा? प्रूव. दिस थिंग इज क्लियर. तो प्रूनिंग क्या कर रही है? सिर्फ मेरे ब्रॉडकास्ट ट्रैफिक को क्या कर रही है? लिमिट. क्या कर रही है? ब्रॉडकास्ट ट्रैफिक को लिमिट कर रही है. दिस थिंग इज क्लियर. एक एग्जांपल और ले लेते हैं. हाँ जी, ये लो. देखो अभी बता देता हूँ कैसे फॉरवर्ड करेगा. अब ये कहानी ऐसे चलेगी भाई, स्विच 6 क्या बोलेगा स्विच 3 को? भाई मेरे पास एक VLAN 10 में एक्टिव यूजर है, तो इस पर्टिकुलर पोर्ट पे VLAN 10 की स्टेट में आ जाएगी. स्विच 3 1 को क्या बोलेगा? मेरे पास भी एक एक्टिव यूजर है, क्योंकि नीचे उसके पास है ना एक एक्टिव यूजर. तो स्विच 1 का ये पोर्ट की स्टेट में आ जाएगा. अब स्विच 1 2 को क्या बोलेगा? मेरे पास भी क्या है? एक्टिव यूजर है. स्विच 2 का ये पोर्ट भी किसमें आ जाएगा? ठीक है भाई. तो मैंने आपको बताया, अगर मैं एंड टू एंड VLANs यूज कर रहा हूं तो प्रूनिंग कभी भी कोई हेल्प नहीं करेगी. तो प्रूनिंग है किस लिए? सिर्फ मेरी ब्रॉडकास्ट डोमेन को छोटा करने के लिए, लिमिट करने के लिए, कि मुझे पता रहेगा नेटवर्क में कहां कौन सी VLAN में यूजर्स हैं और कहां कौन सी VLAN में यूजर्स नहीं है, और मैं उस हिसाब से ब्रॉडकास्ट को कंट्रोल कर सकता हूं. अब किसी ने मेरे से कहा क्या कि सर व्हाई वी कैन नॉट यूज अलाउड VLANs हियर? Allowed VLANs. Yesterday we have studied allowed VLAN. The VLANs which are allowed on trunk and which are not allowed on. भाई एक बात बताओ, अगर मैंने यहां पे, let's say मैंने इस पोर्ट पे उठा के VLAN 10 को disallow कर दिया, तो VLAN 10 इस पोर्ट से आगे कभी जा ही नहीं पाएगा. तो तभी इस केस में यहां पे मैं allowed VLAN वाला केस यूज नहीं कर सकता. देखो तीन तरीके होते हैं सेम काम को करने के. अगर आप कभी इंटरव्यू देने जाते हो तो यू विल एक्सप्लेन इट लाइक दिस. कोई कहे भाई मेरे पास ये नेटवर्क है, मैं जाता हूँ ब्रॉडकास्ट डोमेन को लिमिट करना, तो उसको पहली बात बोलियो सर इस इंटरफेस को लेयर 3 बना दो, होगी ब्रॉडकास्ट डोमेन लिमिट.
क्या बना दूं इस इंटरफेस को, लेयर थ्री बनाने का मतलब है, पता ना सबको लेयर थ्री बनाने का मतलब। राउटर क्या करता है, व्हाट राउटर विल डू, ब्रॉडकास्ट डोमेन को डिवाइड करता है। मैंने इस इंटरफेस को लेयर थ्री बनाया, इसको भी इसको भी, इसका मतलब ये एक अलग ब्रॉडकास्ट डोमेन हो गई और ये एक अलग ब्रॉडकास्ट डोमेन होगी। दिस थिंग इज क्लियर, कोई प्रॉब्लम इसमें? दूसरा तरीका आप बताओगे, सर वी कैन यूज अलाउड वीलेंस ऑल्सो, बट वी कैन यूज, बट उस केस में प्रॉब्लम क्या आएगी, अगर कभी यह वीलन 10 का यूजर होगा तो ये कभी भी आपस में बात नहीं कर पाएंगे। सो द बेस्ट सॉल्यूशन इज वीटीपी प्रूनिंग, दिस थिंग इज क्लियर। सो वी कैन एनेबल वीटीपी प्रूनिंग ऑन द सर्वर एंड इट विल वर्क अकॉर्डिंगली। और सबसे बड़ी बात कि प्रूनिंग के केस में आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ सर्वर पर कमांड चलानी है वीटीपी pruning, which is will do all the things. This thing is fine. भाई वही तो कह रहा हूँ ना, जैसे ही मैंने स्विच 6 पे वीलन 10 एनेबल मारी, प्रूनिंग अपने आप क्या हो जाएगी, रिमूव। दिस थिंग इज क्लियर? नहीं यार, जॉइन मैसेजेस स्विचेस पीरियोडिकली नहीं सेंड करते, एक बार एक्सचेंज करते हैं। जैसे ही तू एक पर्टिकुलर पोर्ट को वीलन असाइन करता है, मैं एक जॉइन मैसेज भेजता हूं, ठीक है? और ज्वाइन मैसेज की बात आपकी पुरानी बुक में नहीं दे रखी, नई बुक में दे रखी है, पढ़ सकते हो। देखो यार, अब तक मेरे पास वीटीपी वर्जन 1 और 2 थे। व्हाट वाज द प्रॉब्लम विद वीटीपी वर्जन 1 और 2? प्रॉब्लम इज कॉल्ड सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम, ठीक है जी। नाउ वी हैव वीटीपी वर्जन 3। इसमें इन दिस केस वी हैव प्राइमरी सर्वर, सेकेंड वी हैव सेकेंडरी सर्वर, देन वी हैव क्लाइंट। देर इज नथिंग लाइक ट्रांसपेरेंट, देर इज नथिंग लाइक ट्रांसपेरेंट। नाउ व्हाट इज द रूल, ओनली प्राइमरी सर्वर कैन अपडेट सेकेंडरी सर्वर एंड सेकेंडरी सर्वर कैन अपडेट द टोपोलॉजी। यहां रूल क्या है, पहले क्या था कि क्लाइंट भी सर्वर को अपडेट कर सकता था, लेकिन वीटीपी वर्जन 3 में क्या रूल है, प्राइमरी सर्वर किसको अपडेट करेगा और सेकेंडरी किसको अपडेट करेगा, पूरी टोपोलॉजी को। प्राइमरी के डाउन जाते ही सेकेंडरी क्या बन जाएगा, प्राइमरी। दिस थिंग इज क्लियर? प्राइमरी के डाउन जाते ही सेकेंडरी क्या बन जाएगा, प्राइमरी। तो सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम वीटीपी वर्जन 3 में कभी भी नहीं आएगी, क्योंकि क्लाइंट कभी भी सर्वर को अपडेट कर ही नहीं सकता, हमने वो पावर ही छीन ली। दिस थिंग इज क्लियर? तो व्हाट वाज द प्रॉब्लम इन वीटीपी वर्जन 1 एंड 2? प्रॉब्लम वाज सिंक्रोनाइजेशन प्रॉब्लम। दैट प्रॉब्लम इज रिजॉल्वड इन केस ऑफ वीटीपी वर्जन 3 बिकॉज वी डोंट हैव अ कंसेप्ट दैट क्लाइंट कैन अपडेट अ सर्वर। इस केस में क्लाइंट कभी सर्वर को अपडेट कर ही नहीं सकता। दिस थिंग इज क्लियर? सेकेंड प्रॉब्लम, सेकेंड केस, इन दिस वी कैन यूज, वी कैन यूज एक्सटेंडेड रेंज ऑफ इन वी कैन यूज एक्सटेंडेड रेंज ऑफ वीलन ऑल्सो। हम क्या यूज कर सकते हैं इस केस में, एक्सटेंडेड रेंज ऑफ वीलन, जो कि हम वीटीपी वर्जन 1 और 2 में नहीं कर सकते थे। सिर्फ ओनली वीटीपी वर्जन 1 एंड 2 ट्रांसपेरेंट मोड सपोर्ट एक्सटेंडेड रेंज ऑफ वीलन, बट इन केस ऑफ वीटीपी वर्जन 3 सर्वर मोड ऑल्सो सपोर्ट एक्सटेंडेड रेंज ऑफ वीलन। नेक्स्ट थिंग, कहानी की बात कर लेते हैं हम, क्या है बाई डिफॉल्ट क्या होता है, जो हमारा वीलन डॉट डेटाबेस होता है ना, अगर किसी को पढ़ना आता है उसको, मेरे को नहीं आता भाई पढ़ना, इफ सम काइंड ऑफ हैकर इज देयर, आप इस बात को गूगल पे भी पढ़ सकते हो, कोई हैकर है जिसको फाइल्स पढ़नी आती है, जो यार ये चोरी करते हैं कोई भी डेटाबेस, हैकिंग करते हैं जो लोग, इनको फाइल्स रीड आउट करनी आती होती है, तो बाई डिफॉल्ट जो आपकी वीलन डॉट डेट फाइल होती है उसमें जो आपका पासवर्ड होता है वो
पासवर्ड हमेशा क्लियर टेक्स्ट फॉर्म में होता है. दैट पासवर्ड इज ऑलवेज प्रेजेंट इन क्लियर टेक्स्ट फॉर्म. इट मींस इफ समवन गॉट माय vlan.dev फाइल ही विल इजीली गेट माय पासवर्ड. नाउ ऑन द स्विच यू आर रनिंग अ कमांड सर्विस पासवर्ड एनक्रिप्शन. व्हाट कमांड यू आर रनिंग? सर्विस पासवर्ड एनक्रिप्शन. उस केस में क्या होगा, वो उस पासवर्ड को क्या कर देगा, एनक्रिप्ट कर देगा. लेकिन एनक्रिप्ट किससे करेगा? सिस्को लेवल 7 एनक्रिप्शन से. किससे करेगा? सिस्को लेवल 7. एंड ऑल ऑफ यू नो सिस्को लेवल 7 एनक्रिप्शन कैन इजीली बी डीक्रिप्टेड. मैंने आपको सीसीएनए में बताया भी था कि हम सिस्को लेवल 7 एनक्रिप्शन को क्या कर सकते हैं, इजीली डीक्रिप्ट. दिस थिंग इज क्लियर. सो इन वीटीवी वर्जन 3 व्हाट वी आर यूजिंग MD5 टू एनक्रिप्ट दैट पासवर्ड. कि अगर किसी को मेरी vlan.dev फाइल मिल भी जाए, वो उस पासवर्ड को कभी भी डिक्रिप्ट ना करता. सो इन वीटीपी वर्जन 3 वी आर सिक्योरिंग वीटीपी इन मोर एडवांस वे. थिंग इज क्लियर. नेक्स्ट थिंग, इन वीटीपी वर्जन 1 एंड 2 देर वॉज नो मोड लाइक वीटीपी ऑफ मोड. Or you can say, if you want to turn off VTP, you have to change mode to transparent. But in case of VTP version 3, we are having some modes like what we have, off mode. It means I can disable VTP on a particular switch. अब आप मुझसे पूछोगे सर, transparent और off mode में डिफरेंस क्या, व्हाट इज द डिफरेंस इन ट्रांसपेरेंट एंड ऑफ मोड. वीटीपी वर्जन 1 और 2 में क्या था, वीटीपी को बंद करने के लिए ट्रांसपेरेंट मोड. लेकिन वीटीपी वर्जन 3 में उसने क्या दे दिया, ऑफ मोड. देखो द मेन डिफरेंस इज ट्रांसपेरेंट मोड कैन फॉरवर्ड वीटीपी अपडेट्स कमिंग फ्रॉम सर्वर और क्लाइंट, बट वीटीपी ऑफ मोड विल नेवर फॉरवर्ड वीटीपी अपडेट्स. वीटीपी ऑफ मोड कभी भी वीटीपी अपडेट्स को फॉरवर्ड नहीं करेगा. This thing is clear. अगली बात पे आ जाऊं. क्या लिखा मैंने? We can share only VLAN database using VTP version 1 and to, but by using VTP version 3, I can share VLAN database as well as MST database as well as private VLAN database. अभी आप कहोगे सर ये चीजें क्या होती हैं, तो यार ये भी मैं आपको CCN पे स्विच में ही पढ़ाऊंगा कि MST क्या होता है और private VLANs क्या होती हैं. VTP version 3 का आपके आपके सिलेबस में कोई प्रैक्टिकल नहीं है, तो VTP version 3 का प्रैक्टिकल आप CCI में करोगे. मैं आपको प्रैक्टिकल कराऊंगा वीटीपी वर्जन 1 और 2 का, उसमें भी कुछ नहीं कराऊंगा, चिंता ना करो. है ही नहीं यार कुछ, आप पढ़ना एक बार बुक में से चैप्टर, आपको पता चल जाएगा. दिस थिंग इज फाइन. तो ये आपका वीटीपी कंप्लीट. एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, मुझे रहा तो नहीं गया. ये तो पता है. नेक्स्ट ए क्यों भाई, बी क्यों नहीं कर सकता वीलन कॉन्फ़िगरेशन को चेंज, फिर सेंड इट्स ओन वीटीपी एडवर्टीजमेंट, अपना वीटीपी अपडेट सेंड नहीं कर सकता. आंसर इज सी भाई, ट्रांसपेरेंट मोड में हम वीलन बना सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, पर अपडेट को सेंड नहीं कर सकते. विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ वैलिड वीटीपी एडवर्टीजमेंट सबसेट? विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नीडेड फॉर वीटीपी कम्युनिकेशन? अ ट्रंक लिंक. विच वन ऑफ द फॉलोइंग वीटीपी मोड डज नॉट अलाउ एनी मैनुअल वीटीपी कॉन्फ़िगरेशन चेंजेस? क्लाइंट. Select all the parameters that decide whether whether to accept new VTP information.
CR number and domain name. There is nothing like VTP priority or VTP server name. Fine. हाँ ये है थोड़ा सा क्वेश्चन वन अ स्विच कैन ओनली पार्टिसिपेट इन वन वीटीपी डोमेन नेक्स्ट कमांड इज वीटीपी मोड क्लाइंट नेक्स्ट हाँ भाई All other switches in the domain must be VTP version 2 capable और आप ये CB लगा सकते हो All other switches must be configured for VTP version 2 और एक बात बता दूं आपको Only on server switch you have to configure VTP version 2 It will send a update and configure VTP version 2 on all other switches in the network So option B will be correct that all other switches in the domain must be VTP version 2 capable क्योंकि मुझे कॉन्फ़िगरेशन सब पे जाके नहीं करनी नेक्स्ट लिमिट द एक्सटेंट ऑफ ब्रॉडकास्ट ट्रैफिक ये आपने बोला था गौरव झूठ बोल रहे चलो अगला पढ़ो मैं कौन सी विलन को प्रून नहीं कर सकता विलन वन को याद रखना वी कैन नॉट प्रून विलन वन यस अ न्यू सर्वर विद हायर कॉन्फ़िगरेशन रिवीजन नंबर ठीक है भाई If you want to read the changes in VTP version 3, you can read. Changes in VTP version 3, extended VLAN range, enhanced authentication, database propagation, primary and secondary server per port VTP. Pahla padho kya? VLANs 1 through 4095, 4 can be advertised through a VTP version 3 domain. Second is enhanced authentication. We can use MD5. Database propagation other than VTP can be advertised. It means other than VLAN also, we can spread database like MST and private VLANs. Fine. Third is primary and by default, all version 3 switches operate as and can send updates throughout the a primary server is only needed to take control of a domain. So primary kisko update karega? Secondary or secondary kisko update karega? Sabko. तो बिना प्राइमरी के सेकेंडरी किसी काम का नहीं है याद रखना VTP वर्जन 3 कैन बी एनेबल्ड ऑन पर ट्रंक पोर्ट बेसिस रेदर देन स्विच एज अ होल ठीक है जी तो मैं VTP को क्या कर सकता हूं इस केस में डिसेबल हाँ जी उसमें ट्रांसपेरेंट नहीं है ना भाई हाँ यार ये पैराग्राफ पढ़ो एक बार ये नोट लिखा हुआ रीडेबल है आप पढ़ो मल्टीपल वीटीपी सर्वर कैन कोएग्जिस्ट इन अ डोमेन दिस इज यूजुअली रेकमेंडेड फॉर रेडंडेंसी द सर्वर नॉट इलेक्ट द प्राइमरी और सेकेंडरी सर्वर दे आर सिंपली फंक्शन एज सर्वर्स इफ वन सर्वर इज कॉन्फिगर्ड विद द न्यू वीलैन और वीटीपी पैरामीटर In advertisements, the advertisement the changes to the rest of the domain. All other servers synchronize their VTP databases to this advertisement.
वो कह रहा है अगर मैं मल्टीपल इफ आई एम क्रिएटिंग मल्टीपल सर्वर्स इन अ वीटीपी डोमेन इट डजंट मीन दैट वन सर्वर विल एक्ट एज प्राइमरी एंड अदर विल एक्ट एज सेकेंडरी बोथ विल हैव द सेम प्रायोरिटी और अगर एक अपडेट करेगा तो दूसरे को अपडेट होना पड़ेगा जस्ट लाइक अ क्लाइंट. ये पढ़ सकते हो आप ऑफ मोड के बारे में अगर पढ़ना चाहते हो तो. फाइन, ये ऑप्शन आपको सिर्फ वीटीपी वर्जन 3 में मिलेगा. वीटीपी पासवर्ड हिडन और सीक्रेट वाला ये लिखा हुआ इसने. फॉर वीटीपी वर्जन 3 द पासवर्ड कैन बी हिडन और सीक्रेट. प्रैक्टिकल कल करेंगे इसका. ट्यूनिंग भी बता दिया आपको, कल प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा. ये पढ़ सकते हो आप. एक एक पॉइंट पढ़ते जाना. मैं ये लाइन पढ़ देता हूँ, आप पहला पॉइंट पढ़ना, आप दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे इसकी भी बारी आएगी. इफ अ स्विच डज नॉट स्विच. ओ भाई कहाँ पहुंच गए हम. If a switch does not seem to be receiving updated information from a VTP server, consider these possible causes. The switch is configured for VTP transparent mode. In this mode, incoming VTP advertisements are not processed. They are relayed only to other switches in the domain. क्या कह रहा है? अगर एक VTP switch update नहीं हो पा रहा तो उसके क्या reason हो सकते हैं? तो पहला reason है कि वो किस mode में हो सकता है? Transparent. Second reason. फंक्शनिंग एज अ वीटीपी कह रहा है. एक स्विच अगर अपडेट नहीं हो पा रहा तो इसका मतलब ये भी हो सकता है कि और कोई सर्वर प्रेजेंट है ही नहीं. सारे स्विचेस को आपने क्या बना रखा है? क्लाइंट तो अपडेट किससे होगा? नेक्स्ट ट्रंकिंग मोड. ठीक है, कह रहा है जो लिंक है दो स्विचेस के बीच में ट्रंकिंग मोड में. नेक्स्ट So there can be a case of VTP domain mismatch. Next thing. Make sure that the VTP version is compatible with the other switches. So there can be a case of VTP version incompatibility also. Next, last. VTP पासवर्ड. हाँ, लास्ट वन. VTP डोमेन इफ द सर्वर डज नॉट यूज अ पासवर्ड मेक श्योर पासवर्ड इज डिसेबल्ड और क्लियर ऑन द लोकल. ठीक है जी. Complete by